सो हेलो गाइस, आज हम फिर ऐसे 3 इमेजिंग फैक्ट के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको शायद हैरान कर ही देगा। ब्लड हाउंड एक लौता ऐसा कुत्ता है जिनको कोर्ट में सबूत के तौर पर लाया जा सकता है। फैक्ट नंबर 2, फरवरी 1865 इकलौता ऐसा महीना इतिहास में रिकॉर्ड किया गया जिसमें पूर्णिमा नहीं आई है। फैक्ट नंबर 3, सबसे पहले मिले कंकाल का नाम वैज्ञानिकों द्वारा लकी नाम रखा गया था। दोस्तों, ऐसे ही इमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।